दोस्तों, हम आज अपने लेनोवो के लैपटॉप को अपग्रेड करने वाले हैं। ये हमारा लेनोवो का लैपटॉप है और इसको हम आज अपग्रेड करेंगे। ये आप देख सकते हैं। इसकी हम हार्ड डिस्क को हटाकर एसएसडी लगाएंगे। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। लैपटॉप को अपग्रेड करना, इसके लिए सबसे पहले हम लोग इसको स्क्रू ड्राइवर से ओपन करेंगे। ये स्क्रू ड्राइवर की हेल्प से ओपन करने के बाद इसको हल्का सा पुश करेंगे, निकाल लेंगे और हम अपनी बैटरी भी रिमूव करेंगे। ये बैटरी भी हमने हटा दी। दोनों चीज़ें हटाने के बाद हम अपनी हार्ड डिस्क को ओपन करेंगे। देखिए, हम अपने सभी स्क्रू ओपन कर लेते हैं। स्क्रूज के ओपन होने के बाद हम हल्के से अपनी हार्ड डिस्क को, देखिए आपको पास से दिखाता हूँ, हल्के से अपनी हार्ड डिस्क को हम पीछे को खिसकाएंगे और ये देखिए, ये हमारी डिस्क निकल आई। ये देखिए ओपन हो गई। अब इसके बाद में हम इसके ये स्क्रू जो लगे हुए हैं इनको ओपन कर लेंगे और जो हमारी एसएसडी है उसमें हम इन स्क्रूज को टाइट कर लेंगे। ये हमारी एसएसडी है, एसएसडी में हम इन स्क्रूज को टाइट करेंगे। तो चलिए सबसे पहले इनको ओपन करते हैं। ये स्क्रूज ओपन होने के बाद हम अपनी एसएसडी में इनको लगा देंगे। दोनों स्क्रू हमारे टाइट हो गए हैं। इसके बाद में हम इसको रखेंगे और जैसे उसको निकाला था उसी तरह से हल्के हाथों से इसको अंदर की ओर खिसकाएंगे और हमारी एसएसडी लग जाएगी। तो चलिए, एसएसडी लगाने से पहले हम ब्लोअर से अपने लैपटॉप को थोड़ा साफ़ कर लेते हैं। तो देखिए, हमने ब्लोअर से साफ़ कर लिया लैपटॉप को। अब एसएसडी को इसके अंदर रख के हल्के से अंदर जैसे हमने निकाली थी उसी तरह से खिसका देंगे। तो ये देखिए, हमारी एसएसडी अंदर फिट हो गई। इसके बाद में हम स्क्रूज को टाइट कर देंगे। हमारी एसएसडी टाइट हो गई। अब इसके बाद हम यहाँ पर जो हमारी सीडी ड्राइव लगी होती है उसको ओपन करके वहाँ पे कैडी लगा के जो अपनी हार्ड ड्राइव निकली हुई है उसको फिट करेंगे। तो ये देखिए, हमने यहाँ से इसको निकाल लिया। इसके बाद में हम अपनी कैडी को हल्के से पुश करके बाहर निकाल लेंगे। जो हमारी ये सीडी ड्राइव लगी हुई थी इसको हमने बाहर निकाल लिया। अब इसके बाद में हम जो हमारी हार्ड ड्राइव निकली हुई है सिस्टम से उसको हमने एक ऑनलाइन कैडी मंगाई हुई है, इस कैडी के अंदर हम इसको फिट करते हैं। तो चलिए इसको कसते हैं और आपको दिखाते हैं। ये हमारी कैडी आई हुई है। इसमें जो हमारी हार्ड ड्राइव निकली हुई है, इस हार्ड ड्राइव को हम अपनी कैडी में, इसमें ये सॉकेट होते हैं, इन्हीं सॉकेट में जैसे हमारी लगी हुई थी उसी तरह से इसको रखना है, हल्के से खिसकाना है और ये हमारी कैडी इसमें, हमारी हार्ड डिस्क इसमें फिट हो जाएगी। ये देखिए, हमने इसमें रखा, हल्के से पुश किया और ये देखिए फिट हो गई। इसके बाद में हमें यहाँ स्क्रू टाइट कर देने हैं। हमें कैडी के साथ में 4 स्क्रू मिले हुए हैं। हम ये स्क्रू निकालेंगे, स्क्रूज को इसमें टाइट करेंगे।
ये देखिए हमारे स्क्रू टाइट हो गए। टाइट होने के बाद हमें इसका ये जो हमारे लैपटॉप के अंदर कसता है, इसको अपनी सीडी ड्राइव से निकालना है। और निकालने के बाद इसको हमें अपनी कैडी में लगाना है। तो इसको ओपन कर लेंगे स्क्रू ड्राइवर की हेल्प से। ओपन करने के बाद इसको हम इस तरह से हमारी कैडी में कस देंगे। तो देखिए हमने अपनी हार्ड ड्राइव से ये आगे का हिस्सा निकालकर अपनी कैडी में लगा दिया है। तो चलिए अब इस कैडी को हम अपने लैपटॉप में लगाते हैं। तो ये देखिए हमारी कैडी लैपटॉप में फिट हो गई। अब हम स्क्रू ड्राइवर से यहाँ पे स्क्रू को लगा देंगे। हमने स्क्रू ड्राइवर कस दिया और इसके बाद हम अपनी रैम को एक बार साफ़ करेंगे और साफ़ करके इसमें लगा देंगे। देखिए रैम में कभी भी प्रॉब्लम हो और आपको साफ़ करना हो तो इरेजर लीजिए। इरेजर से इसको हल्के हाथों से इस तरह से हम इसको साफ़ कर सकते हैं और इसके बाद इसको लगा सकते हैं। तो ये 4 GB की रैम लगी हुई है। हम इसको दोबारा से इंसर्ट कर देते हैं और एक 4 GB की रैम हम इसमें और लगाएंगे। तो ये देखिए हमने एक 4 GB की रैम और ली हुई है। इसमें हम ये रैम को लगा देंगे। ये देखिए हमारी रैम लग गई। इसके बाद हम अपने सिस्टम को ऑन करते हैं और देखते हैं। अब हम अपनी बैटरी भी लगा देते हैं। ये देखिए बैटरी लगाने के बाद बैटरी के लॉक को ऑन कर देते हैं। ये हमारी बैटरी लग गई। अब सिस्टम को ऑन करते हैं। पावर बटन ऑन कर दिया है हमारा। तो चलिए हम अपने लैपटॉप को ऑन करते हैं और विंडोज़ 11 इंस्टॉल करते हैं। हम सबसे पहले जाएंगे बूट मेनू में। यहाँ से हम अपनी सैंडिस्क क्रूजर प्लेट को सिलेक्ट करेंगे।
थीम्स पे क्लिक करेंगे, डेस्कटॉप आइकॉन पे जाएंगे, यहाँ से कंप्यूटर सेलेक्ट करेंगे और ओके करेंगे तो हमारा दिस पीसी हमारे सिस्टम में आ जाएगा। इसको ओपन करेंगे, राइट क्लिक करेंगे, प्रॉपर्टीज़ पे जाएंगे, और ये देखिए यहाँ पर हमारा प्रॉपर्टीज़ शो कर रहा है। हमारा 8 GB रैम है, इंटेल कोर i3 4030U प्रोसेसर है और हमारा विंडोज़ 11 होम इंस्टॉल है। अब यहाँ पर हम प्रोडक्ट की एंड एक्टिवेशन पर जाएंगे क्योंकि इसमें हमारा डिजिटल लाइसेंस एक्टिवेट था। इसके एक्टिवेट करने के पहले हम अपना नेट कनेक्ट कर लेंगे। हमारा नेट कनेक्ट हो गया है। अब इसके बाद हम एक्टिवेशन स्टेट पे जाएंगे, चेक योर नेटवर्क स्टेटस करेंगे। हमारा नेटवर्क कनेक्ट है, बैक करेंगे, दोबारा हम इस पर क्लिक करेंगे, प्रोडक्ट की एंड एक्टिवेशन पर, और ये देखिए हमारा ये एक्टिवेट शो होने लगा, विंडोज इज एक्टिवेटेड विद अ डिजिटल लाइसेंस। तो इस तरह से आप अपने सिस्टम में SSD अपग्रेड करके विंडोज 11 डाल सकते हैं। तो दोस्तों आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो मेरे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और कोई भी चीज़ आप पूछना चाहते हैं तो कमेंट कर सकते हैं। थैंक यू।